ये है मेरा पहला फ़ोन का शॉर्ट ब्लॉग, कुछ भी कह लो। बाइक की सर्विस पर जा रहे हैं, बाइक का सर्विस का सामान लेने, फिर करवाएंगे बाइक की सर्विस बढ़िया सी एकदम। तो अभी सामान लेने जा रहे हैं अंकल की दुकान पे। और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइबर गिरते जा रहे हैं मेरे, और वीडियो डाल नहीं पा रहा हूँ मैं, कंटेंट कुछ मिल नहीं रहा है। आईफोन ले लिया है वीडियो बनाने के लिए, लेकिन कंटेंट नहीं मिल पा रहा कुछ भी मेरे को। अरे रोक दिया, ये मोड़े नहीं हमने बाइक, मोड़े ये पहुँचे अंकल की दुकान पर, मार दे चल झाड़ू करना कर दिए कल राम राम। पहचान तो लोगे ना आप, ये है आप एयर फिल्टर ये रहा आपका ऑयल फिल्टर। ये ऑयल फिल्टर, एक इंजन ऑयल और दे दो उनको सिंथेटिक। ये आ चुके हैं बाइक सर्विस कराने, आशु बाइक ऑटो पार्ट्स पे, बाइक के शॉप पे अपनी एच पी शाइन 125 सर्विस कराएंगे एकदम बढ़िया। फिर चलेंगे कहीं, निकलेंगे घूमने। ये बड़े अपनी बाइक खोल दिया भाई ने, सर्विस होगी इसकी एकदम बेहतरीन। ऑयल चेंज, ये देखो गाइस, ये एयर फिल्टर निकाल दिया अभी मैंने। अब न्यू एयर फिल्टर लगेगा इसके अंदर, यहाँ पे रखता है। ऑयल निकाल दिया, ऑयल डालेंगे, कार्य प्रगति करें। चलो फ्रेंड्स, अपनी बाइक की सर्विस करा लाया हूँ दोनों की, एकदम मस्त चमक रही है एकदम। हैंडल में भी लगवा लिया मैंने गुटके रबड़ के, एकदम बढ़िया सर्विस करा दी है, कोई दिक्कत नहीं। खर्चा आ गया जी इसमें 1200 रुपये सर्विस और सामान में।